शहंशाह कायनात इमाम ज़माना सलवात नबे क्या हुसैन नबे क्या हुसैन नबे क्या मेहदी नबे क्या मेहदी
فقال ونعم قد أزيت لك فقبل أمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله ألا يلالا يقرأك السنة ويقصك في سيأتي وذكرى ويقول لك عزتي وجلالي إني ما قلقت سماء مبيئة ولا زمنية ولا قمر منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بار يدي ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أزنني أنا كل ما كنت فتزنني يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وإلا إنه لم قد أزنت لك فدخل إبراهيم ما نأتى تلك الساعة فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله يزيب عنكم الساعة على البيت ويطهركم تطهيرا. وقال علي بن ابي يا رسول الله يقضي ما لجلوس هذا تتكسى من الفضل الله فقال قال النبي صلى الله عليه واله والذي بعثني بحق نبي واصطفاني برسالة نجي ما ذكر قبل هذا في محرم وما في الارض وفي جمع شيئتنا ومحبنا الى ونزلت عليهم الرحمه وغفرت بهم الملائكة واستغفرت لهم الى اتقال فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا فاز شيئتنا ولا بالكعبة فقال يا أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر قبلنا هذا في محرم محاسب أهل الأسماء في جامع من شيئتنا ومهمنا وفي مهموم الله وفضل الهم يا الله ولا مهموم الا وكشف الله غمه يا الله ولا تعرف حاجتي الا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام اذا من لا يفوزنا وسيدنا وكذلك شيئتنا فازوا وسيدوا في الدنيا والاخره ولا في الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمعون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
إجرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم فإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جد من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا ومنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسله منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفق في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مركدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يشتهون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون السلام عليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر أولم يروا أنا خلقنا لهم بما أنزلت أيدينا وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون No, I will send you down that the thing is like not that. Version check and not the moment of my last year. No, Master Yala, Muhammad, Muhammad, Giovanni, Mimiriki. हसरत है किसकी ज़ईफ़ी में कांटों पे मैयत है किसकी खुदा दुश्मनों के गम ना दिखा बहन कोई मौला की आवाज आई अंधेरा है आँखों में मजबूर बाई ये नाशा उठाए मुसल्ला बिछाए अभी वहाँ
लाश बेत की मैं मोमिया, जो बेटे को देखा बचाऊ असीना, पुकारी माँ बस हुआ खाक जीना, जीऊंगी मैं अब कैसे के दादूना, कि अभी खुदा मुझको दुनिया से जल्द उठाए, अभी तमन्ना थी मुझको के दूल्हा बनाऊं, मेरे लाल के सर पे सहरा सजाऊं, जरा चेहरों अपनी हसरत निकाली, अभी ये लाशों पे फूलों की जवा की है मैयत, क्यों दिल से लगाले, अभी ये खोना रहा है क्यों चोक रहा, अभी بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا صدق الله العلي العظيم حضرين المحفل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته اس سے پہلے کے مجلس کے آغاز میں ہم رسول اللہ فاطمة الزهراء امیر المؤمنین اہل بیت النبوة خاص کر کے امام وقت امام عصر اور تمام ولایتی اور تمام مؤمنین کو تعزیت پیش کریں گے کیونکہ آج کی تاریخ وہ عظیم تاریخ ہے کہ جہاں پہ ہمارے اور آپ کے وقت کے امام یتیم ہوئے عزیزان محترم تمام تعریف اس پاک ذات کی ہے جس کے قدر میں جس کے قبض میں جس کے ہاتھ ہونے نہ ہونے کے باوجود بھی جس کے ہاتھ میں ہماری ایک ایک سانس ہے ہمارے ایک ایک مصلحت ہے ہماری تقدیریں ہیں دنیا میں آخرت میں جو بھی ہے دنیا اور آخرت کے درمیان عالم برزخ میں جو بھی ہے سارے چیز کل شیء قدیر ساری چیز کے اوپر مکمل اللہ تبارک و تعالی ہے وہ پاک ذات وہ چیز کرے گی جو ہمیں سمجھ میں نہیں آ سکتی مگر ان کی مصلحت ہے ان کے پرمیشن ہے وہ ہے جو کن فیکون ہے اور ہر چیز ان کی قدرت میں ہے لہذا ہم نے جو آیت پڑھنے کی شرف حاصل کی سورۃ الملک کی آیت ہے جو سب کو پتا ہے اور ہم نے جان بوجھ کے احسن و عملا پہ ہی رک گئے کیونکہ ہمارے جو تقریر ہوگی وہی تک ہی ہوگی اور آج ہمیں یہاں سے ایک چیز لے کے جانا ہے ایک ایسی عادت چھوڑ کے جانا ہے اور ایک ایسی عادت لے کے جانا ہے ایک برائی چھوڑنا ہے اور ایک اچھائی لے کے جانا ہے لہذا تبارک الذی بیدہ الملک ہر چیز ہے تبارک مطلب مبارک مطلب سارے جو کل کائنات کے جو اتھارٹی ہے وہ اتھارٹی اس پاک ذات کی ہے تبارک الذی بیدہ الملک جس کے قبض قدرت میں ملک ہے ملک کیا ہے صرف یہ چاند سورج زمین ارتھ لو ملک اگر نہج البلاغہ کھولیں گے تو سب سے پہلا جو مولا امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سب سے پہلے جو سرمہ ہے ان میں سب سے پہلے دو لائن اگر ہم پڑھیں گے تو مولا ارشاد فرماتے ہیں تمام تعریف اس پاک ذات کی جو ایسے ایسے چیزیں کو خلق کیا ہے جو انسان کو سمجھ نہیں آ سکتی لہذا ملک یعنی یہ ہماری معمولی سی دنیا نہیں بلکہ ملک یعنی جو یہ زمین کے نیچے سات زمین ہے جو یہ آسمان کے بلند آسمان سے زیادہ اوپر جو سات آسمان ہے جس پہ رسول اللہ معراج پہ گئے تھے وہ اللہ کی ملک ہے جو چیز ہم دیکھ سکتے ہیں جو چیز ہم نہیں دیکھ سکتے جو چیز ہم سمجھ سکتے ہیں جو چیز کے لیے ہم نہ سمجھ ہے تمام چیزیں اللہ کی ملک ہے ہر وہ چیز جو اللہ نے خلق کیا وہ ملک ہے گویا رب نے سب سے پہلے رسول اللہ نے فرمایا اول ما خلق اللہ نوری
सबसे पहले अगर अल्लाह ने कुछ खल्क किया तो अल्लाह ने मेरा नूर खल्क किया, लिहाजा अल्लाह पहले सिर्फ अल्लाह था, अल्लाह की जात मजबूर थी, अल्लाह की जात मजबूर थी नूर मोहम्मद की, क्योंकि अल्लाह की जात नूर मोहम्मद, गौर फरमाइएगा, तवज्जो फरमाएगा, अल्लाह अल्लाह सिर्फ अल्लाह थे। अल्लाह ने जब नूर मोहम्मद खल्क किया तब अल्लाह खालिक बने, तब अल्लाह मालिक बने, तब अल्लाह राजिक बने, वरना अल्लाह सिर्फ अल्लाह थे। अल्लाह ने जब नूर मोहम्मद खल्क किया फिर मोहम्मद के नूर को तकसीम किया और एक हिस्से को मोहम्मद बुलाया, दूसरे हिस्से को फातिमा बुलाया, फिर अल्लाह ने तकसीम किया नूर मोहम्मद को दोबारा, एक हिस्से को अली बुलाया और नूर फातिमा को नूर अली से मिलाया, और मिलाने के बाद अल्लाह ने ऐसे ऐसे नूर खल्क किए, ऐसे ऐसे नूर खल्क किए कि जिसको कहते हैं हुज्जत खुदा। उसके बाद आइमे ताहिरीन को खल्क किया, उसके बाद अंबियाए मुरसलीन को खल्क किया, और आइमे ताहिरीन इरशाद फरमाते हैं कि अजीजान मोहतरम, अजीजान मन, गौर फरमाएगा, आइमे ताहिरीन इरशाद फरमाते हैं कि जो बाकी का नूर मोहम्मदी था वो और कोई नहीं है बल्कि वो है, वो पाक जात है, वो पाक दिल है जिसने गदीर पे लब्बैक कहा, जिसने विलायत को चूना, जिसने अमीरुल मोमिनीन को चूना, जो जो असर दुआए जहरा है। अजीजान मोहतरम, आप ये नहीं समझे कि आपने यहाँ पे किसी की मजलिस पे आए हैं। अजीजान मोहतरम, आप ये नहीं समझे कि आप अपने मर्जी से आए हैं, क्योंकि हम ये देखते हैं कि हम हमारे मरहूमीन हमारे प्यारों के लिए मजलिस बर्पा करते हैं, मगर वो जहरा ये देखते हैं कि मेरा हुसैन का मजलिस बर्पा होने वाला है, वो जहरा ये देखती है कि मेरा हुसैन पे रोने वाले हैं। लिहाजा जहरा जो चाहती है, जो आए उनके खुद को इनविटेशन देती है। ये आप ना समझे कि फातिमा ने व्हाट्सएप पे मैसेज लिखा कि किसी ने जूम का मैसेज फॉरवर्ड किया, ये सब जरिया तो जहरा है, ये सब इसीलिए है क्योंकि जहरा ने चूना कि ये इंसान, ये जात मेरे हुसैन के पर रोने के लिए काबिल है, इसलिए हम और आप यहाँ पे मजलिस हुसैन बरपा करते हैं बइसाले सवाब मरहूमीन। लिहाजा यहाँ पे द एपिटम ऑफ डिस्कशन, यहाँ पे द एपिटम ऑफ गैदरिंग नहीं है कि मरहूमीन, बल्कि ये है कि हुसैन पे रोने वाला है, क्योंकि हुसैन से ज्यादा कोई न मरहूम हुआ है न कोई महरूम हुआ है। हुसैन के जात के अलावा न कोई मरहूम हुआ है न कोई महरूम हुआ है, क्योंकि हुसैन वो जात है जो करबला में तन्हा भूखा प्यासा शहीद किया गया, और हर शहीद को कुरान की आयत में मरहूम कहते हैं क्योंकि अब वो अल्लाह के रहम के मोहताज होते हैं। मगर ये वो जात है कि न सिर्फ मरहूम हुए मगर गुस्लो कफन से महरूम भी रहे। अजीजान मोहतरम, الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا, वो पाक जात जिसने खल्क किया, वो पाक जात ने क्यों खल्क किया, रीजन ऑफ क्रिएशन क्या है, हम और आप क्यों दुनिया में आए हैं। अल्लाह ने सूरतुल बकरा में ये कहा, वमा खलकल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, हमने खल्क नहीं किया जिन्नात को कि इंसान के कोई भी ऐसे जात को अल्लाह ने फालतू में खल्क नहीं किया है, बल्कि इसलिए खल्क किया क्योंकि इबादत करो, क्योंकि अहसन अमल अंजाम लाओ, बेहतरीन अमल अंजाम लाओ।
अल्लाह ने ये फरमाया है कि हमने खल्क किया, मगर क्या खल्क किया? सबसे पहले الذي خلق الموت والحياة, पहले क्या खल्क किया? मौत. अल्लाह का एक एक जो अल्फाज होता है, जो लफ्ज होता है, वो गौर करने पर आमादा होता है कि अल्लाह ने खल्क पहले किया मौत. अल्लाह ने सबसे पहले मौत खल्क किया, यानी कि हम और आप इस दुनिया में आने से पहले जैसे हमने बयान किया, इरशाद फरमाया कि किस जात में थे, आलम अरवाह में थे, और उधर ही कौन नूर था और कौन पत्थर था उधर ही फैसला हो गया था. मगर अल्लाह ने क्या किया? एक चांस दिया, क्योंकि अल्लाह को तो पता है कि ये इंसान को मैं खल्क करूंगा, वो वादा निभाएगा, ये इंसान वादा तोड़ेगा. अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला तअबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. ये जो आयत है आलम अरवाह में, हम और आपने अल्लाह को वादा दिया था, परवरदिगार दुनिया में भेज, परवरदिगार चांस दे, परवरदिगार हम शैतान को शैतान की पैरवी नहीं करेंगे, परवरदिगार मौका दे हम अहसन अमल अंजाम लाएंगे. मगर जब इंसान दुनिया में आ जाता है तो पलट जाता है, इसलिए अल्लाह याद दिलाता है कि तुम्हें याद नहीं है, अलम आहद अहदी, तुमने अहद दिया था कि तुम दुनिया में जाओगे, तुम शैतान की पैरवी नहीं करोगे, तुम्हें पहले से कहा गया शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, तुम अहसन अमल करोगे, तुम सिरातुल मुस्तकीम पर अंजाम लाओगे, तुम सिरातुल मुस्तकीम पर अमल करोगे. मगर दुनिया में इंसान आता है और भूल जाता है. ऐजान मोहतरम, ये यूनिवर्सिटी है हुसैन इसीलिए है, ये यूनिवर्सिटी है हुसैन इसीलिए बर्पा किया गया है, जैनब ने इसीलिए गांव गांव में, करबला से कूफा, कूफा से बाजार, बाजार से शाम, शाम से दरबार. जैनब का यही मैसेज था कि भूलो मत, यजीदी मतलब इबलीसी, हुसैनी मतलब इलाही, भूलो मत. इसलिए तो इमाम हुसैन ने कहा मिसली ला युबायउ, मतलब मेरा जैसा. हुसैन ने नहीं कहा मी, हुसैन ने ये नहीं कहा कि मैं यजीद को बैत नहीं दूंगा, हुसैन ने कहा मुझ जैसा. रिजान मोहतरम, मुझ जैसा मतलब जो जो हुसैनी है, सिर्फ हुसैन नहीं, जो जो हुसैनी है उसको ऐसा अंजाम लाना है, ऐसे अमल करना है, ताकि वो आखिर उस जमान इंतकाम करबला में महदबी बने. लिहाजा लिअय्यकुम अहसनु अमला, अहसन अमल क्या है, अहसन अमल क्या है? सूरतुल तीन में अल्लाह क्या इरशाद फरमाते हैं, بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد العميل لقد خلقنا الانسان في احسن التقويم. يعني احسن عملا كريكشن, احسن عملا يعني احسن تقويم, زي الله اللي جو احسن بهترين خلق يعني الجهه الاولى. अच्छा, क्या आपने वीजा ले लिया? ले लिया. हमारा ये कान यहाँ पे होता, ये नाक यहाँ पे होता, और ये कान दोनों यहाँ पे होते. जस्ट इमेजिन हम कैसे लगते, हाउ वुड वी लुक. अल्लाह ने कहा मैंने बेहतरीन खल्क किया, अहसन तक्वीम, ताकि तुम बेहतरीन अमल अंजाम लो, अहसन अमल. फिर अल्लाह क्या इरशाद फरमाते हैं, अल्लज़ी खलक अहसन तक्वीम ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. क्योंकि उसके बाद अगर तुमने अहसन अमल अंजाम नहीं दिया है तो तुम्हें ऐसे गिराएंगे कि अस्फला साफिल, गिरे हुए से भी बदतर गिरोगे. और बाद आयत में अल्लाह इरशाद फरमाते हैं कि ये लोग जो जिसको सब पता है, जो अहसन खल्क है मगर अहसन अमल नहीं करते, ये लोग क्या है? They are like cattle.
भेड़ बकरियों की तरह है, फिर अल्लाह कहते हैं बल्ला मगर नहीं भेड़ बकरियों से भी बदतर है, क्योंकि भेड़ बकरियों में अकल नहीं है। इंसान में अकल होने के बावजूद भी गुनाह करता है, अकल होने के बावजूद भी गुमराह हो जाता है। और हमारे करीम अल्लाह क्या इरशाद फरमाते हैं, करीम अल्लाह क्या इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, ए इंसान कहाँ भटक गए, क्या तुम्हारा रब खराब है, तुम्हें कौन सी चीज ने तुम्हारे करीम रब से भटका दिया, करीम रब से मुंह मोड़ दिया, क्यों, क्या तुम्हारा रब तुम्हें जो चाहिए वो नहीं दिया, वो काफी राज़िक नहीं है, वो काफी खालिक नहीं है, वो काफी देने वाला नहीं है, और तुम भटक गए। तो सिवाय वो जिन्होंने ईमान लाए, और सिर्फ ईमान लाने के बाद सिर्फ बैच नहीं बल्कि अंजाम लाए, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हम आप हमारे वालिदैन से मोहब्बत करते हैं तो वालिदैन के खिलाफ जाएंगे कि हर वो चीज करेंगे जो हमारे वालिदैन को पसंद है, पसंद करते हैं मेरे बेटे को फलान चीज पसंद है तो मैं वो पकाऊंगी ना, वो नहीं पकाऊंगी जो नहीं खा सकता, लिहाजा हम ईमान लाए, अल्लाह आई लव यू, अल्लाह अहलुल बैत आई लव यू, अबुल फजल आई लव यू, इमाम ज़माना अजरकनी आई लव यू, हाय ज़हरा आई लव यू, बट नो अमल नो हिजाब, रियली डू वी लव देम, क्वेश्चन, हमने कहा जबानी, अब हम जबानी दावेदार है कि हम अमली हुसैनीदार है, ये हमें ये मदरसा से लेना है, ये हमें आज एक चीज एक वादा देना है, लिहाजा और अमल कैसा होता है, ऐसे नहीं कि आज एक दिन अच्छी अच्छा काम किया और दूसरे दिन फिर गुनाह पे पलट नहीं, अच्छा काम किया फिर गुनाह पे पलट नहीं, अच्छा काम करके अच्छा काम करते रहो, जो अमल अच्छा करेगा वही हक पे होगा, जो सब्र करेगा वही साबिर है, और इन्नल्लाह मा साबिरीन, अल्लाह को वो पसंद है जो सब्र करता है। अजीजान मोहतरम सब्र करना आसान नहीं है, हमें कहा गया इन्नल्लाह मा साबिरीन, मगर आंसुओं तो आते हैं ना, बस पैगाम यही है कि जब हम सब्र करते हैं तो हमें वो सब्र याद करना है, हमें वो सब्र याद करना है कि जो इमाम जमाना ने सब्र किया, इमाम जमाना ने देखा अपने बाबा जान को, इमाम जमाना ने देखा बाबा जान को, इमाम हसन अस्करी को जहर आलूदा जहर खाए, इमाम जमाना सिर्फ 5 साल के थे और यतीम हो गए, इमाम जमाना जब नमाज या जनाजा के लिए जाते हैं तो उनके अंकल उनके चचा जाफर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि मैं पढ़ूंगा, इमाम जमाना का मिशन वही से शुरू हुआ था, इमाम जमाना आज यतीम है, इमाम जमाना ने आज सर से अमामा हटाया है, इमाम जमाना आज सर पे हाथ उठाते हैं, इमाम जमाना आज रोते हैं, मगर हम कहेंगे ए इमाम जमाना ऐ हुज्जत अल हसन, ऐ इमाम अशर, ऐ इमाम वक्त, माना के आप यतीम हो गए मगर थोड़ा मदीने में आइए, हर हर शख्स हम देखते हैं तो सकीना की यतीमी के बयान करते हैं, अजीजान मोहतरम सुगरा की यतीमी का किसी ने बयान किया, सुगरा को किसी ने याद किया, सुगरा वो एक लोटी देती है हुसैन इब्ने अली की जो मदीने में रह गई, सबसे मजलूमा सुगरा है, सुगरा उनके वालिद से दूर, उनके चचा से दूर, सुगरा उनके भाई से दूर,
सुगरा सब से दूर, बहनों से दूर, सुगरा तन्हा, सुगरा बीमार। रिजान मोहतरम, बाज रिवायत में ये इरशाद फरमाया जाता है कि करबला से कूफा और कूफा से शाम हो के जब शहजादी ज़ैनब जब वापस करबला आती है और फिर कहती है कि हमें करबला से होके मदीने जाना है, तो हमने रिसर्च किया और हमने देखा कि कुछ 300 कुछ मील होते हैं, 300 या 60 कुछ मील होते हैं, मगर आप अगर कैलकुलेट करोगे ऊंट जो है कुछ 20 मील तक सफर करता है एक दिन में। लिहाजा अजीजाने मुहतरम, असीराने करबला 20 सफर को जब करबला छोड़ के वापस मदीना आए, हर कैलकुलेशन ये कहेगी कि 8 रबी अव्वल को वापस आए। 8 रबी अव्वल की तारीख थी कि सुगरा ने अपने उजड़े हुए कुंबे को देखा। सुगरा हर गोद में ढूंढ रही है कि है मेरा अली असगर कहाँ है, सुगरा ढूंढ रही है कि ज़ैनुल आबिदीन सज्जाद कहाँ है। मगर सुगरा से सबसे बड़ा दुख क्या है, सुगरा से सबसे बड़ा दर्द ये है कि भैया अली अकबर ने वादा किया था कि मैं वापस आऊंगा। ईरान मोहतरम, आज हम ऐसे जवान के लिए रोने आए हैं, मगर ये हक नहीं होगा कि हम अपने जवानों को याद करें और जहरा के बाग के जवानान को भूल जाए। इसलिए हमने सोचा कि फातिमा सुगरा और हजरत अली अकबर का चंद मसाइब और फिर रहमत तमाम। ऐजान मोहतरम, मजलिस हुसैन जहमत नहीं होती, रहमत होती है। तो ऐजान मोहतरम, असर आशूर सुगरा ने खत लिखा, सुगरा ने खत लिखा, कासिद को भेजा। पता है जब वो कासिद पहुंचा उस वक्त अली अकबर रेत पर आ चुके थे, अली अकबर मिट्टी में मिल चुके थे, अली अकबर के एरिया रगर चुके थे। मगर अली अकबर की एक वसीयत थी। अली अकबर ने इरशाद फरमाया, बाबा जान मौला हुसैन ने पूछा, ए अली अकबर, है अली अकबर कोई ख्वाहिश कोई वसीयत? अली अकबर ने कहा, बाबा जान फातिमा सुगरा की बहुत याद आती है, बाबा जान सुगरा दिखाइए। तो मौला हुसैन ने इजाज़े इमामत से दो उंगलियां के बीच इशारा किया और कहा, अली अकबर सुगरा को ढूंढो। इजाज़े इमामत से अली अकबर ने देखा तो देखा कि मदीने के घर पे है तो नहीं है सुगरा। अली अकबर तरफ के कहते हैं, बाबा जान सुगरा नहीं है। अली अकबर तरफ गए, मौला हुसैन तरफ गए, कहा, ऐ अली अकबर जरा गौर से देखो। देखा कि नाना का रसूल है, ऐ बाबा जान सुगरा नाना के रसूल पे भी नहीं है। अली अकबर जरा देखो माँ जहरा की खबर पे देखो, ऐ बाबा जान सुगरा वहीं पे भी नहीं है। इरशाद फरमाते हैं मौला हुसैन, अली अकबर जरा दरवाजे के दहलीज पे देखो जहाँ सुगरा को आखिरी बार मिले थे। अजीजाने मोहतरम, अजादाराने हुसैन, सुगरा को अली अकबर ने उस जगह पाया था, उस जगह देखा था कि दरवाजे पे खड़ी थी। और चंद रिवायत में मिलता है कि सुगरा कुछ रास्ते दूर थी, जमीन को चूम रही थी, जहाँ अली अकबर के आखिरी कदम थे। मगर अली अकबर का जाना उम्मे लैला पर आसान नहीं था, अली अकबर का अरमान थे शादी रचाने की। अली अकबर का अरमान, सुगरा कहती थी, भैया अली अकबर, सुगरा ने खत में लिखा था, भैया अली अकबर क्या शादी कर चुके हो? भैया अली अकबर क्या आप मेरी भाभी, आप जैसी चांद सी भाभी है, वो भी चांद सी सूरत है। और अजीजा ने मोहतरम, सबसे
सबसे गमजदा वो वक्त था के शाम गरीबा में जब चादर छिन गए। अगर ज़ैनब ने किसी को पुकारा, अगर रबाब फरहा और लैला ने किसी को पुकारा अब्बास के बाद, तो अली अकबर को पुकारा और पुकारा है अली अकबर, है अली अकबर। परवरदिगार इस गुनहगार जबान से पाक जिक्र निकला है। इलाही कैफ अदूक व अना कैफ अख्तम रजाई मिनका व अंता अंत। खुदाया हम कैसे तेरी जात से पुकारे या कुछ मांगे जब हम हैं व अना मगर हम तेरी जात से मायूस कैसे रहे, हम तेरी जात से रजा कैसे दूँ, होपलेस कैसे बने जब तुम हो। खुदाया हमारे गुनहगार जबान को न देखे, हमारे गुनहगार जात को न देखे, बल्कि ये देखे कि इस गुनहगार जात से जिक्र हुसैन हुआ है। एक आंसू एक कतरे के सदक़े में जो फातिमा ज़हरा अपने रुमाल में लेती है, फातिमा के ज़हरा के पहलू के कसम से, पहलू के वास्ते से, इन अश्क़े हुसैन के वास्ते से, ज़हरा के उजड़े हुए घर के वास्ते से, मरहूम डॉक्टर महबूब अली बजारी को अपने अहलेत के साथ में मकाम-ए-नायत फरमाए और जो जो मरहूमीन उनके लिए और चंद मरहूमीन के नाम लेंगे हम। मरहूम शेर अली कासम, मरहूमा फातिमा बाई शेर अली कासम, मरहूम लियाकत अली गुलाम अली चांदू जो हमारे वालिद हैं और जो हमारे ननियाल और दादियाल, मरहूम अकबर नासिर थावर जो हमारे दादे हैं, कुलशम भाई अकबर थावर, रुखिया भाई अकबर थावर, दीनत भाई लियाकत थावर, मरहूम अनवर अली फाजल, समीर अनवर अली फाजल, मरहूम मोहसिन अनवर अली फाजल और तमाम मरहूमीन सब दुआ के मुस्ताहिक हैं। तमाम मरहूमीन पंजाबी फैमिली, कासिम फैमिली, चांदू फैमिली, चावल फैमिली के कुल मरहूमीन के लिए एक सूरतुल फातिहा, और जिनका नाम अगर भूल गए तो आप माजरा चाहेंगे, मगर कुल मरहूमीन के लिए एक सूरत मुबारक फातिहा। हाय अली अकबर, same one? I don't know. I can't see the face. Kehti hai mahoobar maiya tere par kahe hai hai
What is heal? Obviously not right now. What is it? Astaghfirullah, Rabbi, Vasu, Bule. This is a pain elastic. So this is one elastic with holes in the middle, and they've just connected it all to bring all the teeth together. The other one, they always ask me, do you want a color? And they've got a whole rainbow. They've got bright pink, neon yellow. Also, and I was like, who wants? I seem healthy. Neon yellow. Maybe that's a good thing because they're not going to get. I've always gone, just give me the silvers because they match with the metal in it. Thank you.